हाय दोस्तों, मेरा नाम है ललित और आप देख रहे हैं LMG सर्विस सेंटर। चलो काम सीखते हैं। दोस्तों, आज मेरे सर्विस सेंटर में राइडर बाइक आई है। इस बाइक का सर्विसिंग करना है। चलो सबसे पहले हम फिल्टर सफाई करेंगे। दोस्तों, मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।